أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ہمارا جو موضوع ہے مرویات شیب ابی طالب تین سالہ دور حصار کا علمی دراسہ میں آپ کو اپنا موضوع سمجھا دیتا ہوں تاکہ بات سمجھنے میں آسانی ہو مرویات شیب ابی طالب اس موضوع کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ جس حادثے سے متعلق ہم گفتگو کر رہے ہیں اس حادثے سے متعلق کتنی روایات ہیں کیا روایات ہیں جیسے کہا جاتا ہے غزوہ احد سے متعلق مرویات غزوہ بدر سے متعلق مرویات یعنی اس واقعے سے متعلق جتنی روایات ہیں اس پر گفتگو کو اس کی صحت و ضعف ہو اس سے استفادہ ہو جو بھی معاملہ ہو جو بھی کسی معاملے کا استخراج ہو تو اس کو کہا جاتا ہے مرویات تو ہمارا جو موضوع ہے مرویات شیب ابی طالب شیب ابی طالب سے متعلق جتنی مرویات ہیں اس کا ایک علمی دراسہ یہ موضوع ہمارے ذہن میں آیا کس طرح سے وہ اس طرح سے کہ ایک سوال کے ذریعے ہم جانتے ہیں شیب ابی طالب کا جو عرصہ ہے وہ تین سال پر محیط ہے جبکہ سیرت کی کتابوں میں اس واقعے کو جو ہم پڑھتے ہیں تو چند صفحات پر یہ دور ختم ہو جاتا ہے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ تین سال کا دور نہیں تین دن کا دور ہے تین دن پر شامل ہے بس جبکہ تین سال پر محیط ہے نا تو کتنی باتیں ہونی چاہیے تین سال کی راتیں دن کیا کچھ حادثات تھے اس سلسلے میں ہمیں کوئی بات نہیں ملتی ہے جتنی باتیں آپ ملتی ہیں صحت و ضعف کے ساتھ وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ سب سے پہلی بات شیب ابی طالب کا جو شیب ابی طالب میں جو اہل اسلام کو بائیکاٹ کیا گیا اس کی وجہ کیا ہے سبب اس کا اس سلسلے میں محمد ابن اسحاق ابن الیسار المطلبی رحمہ اللہ 151 ہجری سنہ وفات ہے صاحب المغازی معروف امام فی المغازی یہ اپنی المغازی میں اسی طرح سے موسیٰ ابن عقبہ یہ بھی امام فی المغازی کتب ستہ کے رجال میں سے ہیں ان کی المغازی ہمارے پاس موجود ہے بعد میں دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ اس میں انہوں نے اس واقعے سے متعلق جو لکھا وہ بتاؤں گا میں آپ کو اسی طرح سے بعد میں محمد ابن سعد الطبقات الکبریٰ میں 230 ہجری سنہ وفات ہے ان کا پھر ان کے بعد کے علماء میں امام ابو بکر البیحقی رحمہ اللہ دلائل النبوہ میں اور ابو نعیم الاصبہانی 430 ہجری سنہ وفات ہے ان کا وہ بھی اپنی کتاب دلائل النبوہ میں ان واقعات کو درج کیا ہے جہاں تک ان کو روایات مل سکی ہیں تین سالہ دور سے متعلق انہوں نے جو سبب بتایا ہے وہ سبب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کا اعلان فرمایا پھر اس کے بعد تقریباً 4-5 سال نبوت کی آپ نے لوگوں میں دعوت کو خوب عام کیا اور لوگوں نے بھی اسلام قبول کرتے رہے ایسے میں کفار کی طرف سے ہر طرح سے تکلیف دی جانے لگی آپ علیہ السلام نے حبشہ بھیجا پھر ایک وقت آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
मस्जिद हरम में सूरह नजम की तिलावत की, मुसलमानों के साथ कुफार भी सजदा में पड़ गए। एक गलत खबर ये पहुंची हबशा में कि सब के सब कुफार मुसलमान हो चुके हैं, सब कुरैश मक्का मुसलमान हो चुके हैं। इस खबर की वजह से लोग लौट करके आए, फिर जब बात मालूम हुई कि नहीं, कुरान मजीद का वो असर था कि जिसकी वजह से वो सजदे में पड़ गए थे, तो वो दोबारा हबशा गए और साथ में कई मुसलमान और भी जायद तादाद में हबशा चले गए। हबशा जाने के बाद इन्होंने अमर बिन आस को अपना वकील बना करके भेजा। बादशाह मुतमईन नहीं हो सके हबशा के मुसलमानों से मुतालिक, उन्होंने नरम गोशा रखा, उन्हीं सालिमियत अता की और उन्हीं अमन अमान अता किया। मुसलमान वहाँ पर अमन अमान से थे, इनकी हजीमत हुई, शर्मिंदगी हुई। तो ये इनके अंदर एक तरह का गुस्सा था कि मुसलमान हबशा में कामयाब हैं, अमन के साथ हैं, और यहाँ पर उमर बिन खत्ताब और हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाहु अन्हुमा का कबूल इस्लाम भी इनके लिए बहुत ही खल्क की बात थी। खुलासा कलामी कि जब हर तरह से इनको नाकामी हो रही थी, अब इन्होंने ठान ली कि अब मोहम्मद को अलैहिस्सलाम कत्ल करना ही चाहिए। इसके लिए इन्होंने बनू हाशिम से, इतनी बेहयाई थी इनमें, इतनी शर्मिंदगी देखी, इतनी बेशर्मी देखी, इन्होंने बनू हाशिम से जाकर के कहा कि हम मोहम्मद को कत्ल करने का इरादा रखते हैं, एक एक इंसान के कत्ल पर जो दियत दी जाती है आप दुगनी दियत ले लें हमसे और भी ज़ायद ले लें, लेकिन उनको हमारे हवाले कर दें, हम उनको कत्ल कर देंगे। तो बनू हाशिम किसी तरह से भी ये सौदा मंजूर नहीं किया, जिसकी वजह से इन्होंने एक सहीफ़ा तैयार किया और उसमें कुछ बातें तहरीर की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को बायकॉट की धमकी दी गई और ये फैसला आम किया गया कि इसको इनको इन सबको बायकॉट किया जाएगा। ऐसे में बनू हाशिम के मुसलमान भी, मुसलमान तो थे ही कुफार भी, जिनमें जो खूनी हमियत थी इस वजह से वो भी इनके साथ थे। तो ये बायकॉट का एक पस मंज़र है जो मैंने आपके सामने रखा। हाफिज़ बिन हजर रहमतुल्लाह ने फतहुल बारी में लिखा कि नबूवत के सातवें साल मुहर्रम के महीने में ये बायकॉट किया गया। हाफिज़ बिन क़य्यिम रहमतुल्लाह ने ज़ादुल मआद में एक ज़ायद बात ये लिखी है उन्होंने कि लैलतु हिलालिल मुहर्रम, बिल्कुल मुहर्रम की पहली तारीख से ये बायकॉट किया गया। ये जो बायकॉट हुआ है अल मुक़ाता शेब अबी तालिब, जिसको शेब अली भी कहा जाता है, जोग्राफिया एतबार से आप देखिए मस्जिद हरम को अगर आप शिमाल, जुनूब, मशरक, मगरिब इस एतबार से समझना चाहें तो मस्जिद हरम का जो शिमाली हिस्सा है, मस्जिद हरम में सफ़ा मरवा की जो पट्टी है ना, आप उसको जहन में रखिएगा जब भी आप देखते हैं, तो जो मरवा की जो पहाड़ी है शिमाली हिस्से में, फिर मशरक़ी जानब बहुत बड़ी दो पहाड़ों के दरमियान के हिस्से को शेब कहा जाता है, बहुत बड़ी घाटी है फैली हुई जो मीना तक जाती है, वहाँ पर आपको बायकॉट किया गया। एक हदीस मुबारक है मुत्तफ़क़ुन अलैह सही बुखारी सही मुस्लिम में किताबुल हज में है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि जब मक्का फतह हुआ, और ये बात अल्लाह के रसूल ने उस वक्त भी कहा था जब आप हज के लिए गए थे हजरतुल वदा, ये फतेह मक्का की मुनासबत से अल्लाह के रसूल ने कहा था अलैहिस्सलाम, जब मक्का फतह हो चुका था और आनन फानन आपको ख़बर मिली कि बनू हवाज़िन आपके ख़िलाफ़ खड़े हैं और हुनैन का इरादा किया आपने, तो उस वक्त अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु नाज़िलूना गदन बिखैफी बनी किनाना। अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहिस्सलाम कि कल हम खैफ बनी किनाना वहाँ पर पड़ाव डालेंगे। उस जगह का इंतखाब क्यों किया अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? इस वजह से कि आपने कहा हैसु तकासमु अलल कुफ्र, कल के दिन कुफार ने वहीं पर अत्तकासुम कहते हैं अहद पैमान, एक मीसाक किसी के खून से मुताल्लिक, कि कल हम उनका कत्ल करेंगे, उनका खून करेंगे, उन्हें जान से मार देंगे या उनका बायकॉट करेंगे। हैसु तकासमु अलल कुफ्र, इसी जगह में उन्होंने हमारा बायकॉट किया था।
आज अल्लाह सुबहानहू व तआला ने इस ज़मीन को, यानी इस ज़मीन पर हमें बतौर फातह खड़ा किया है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करने के लिए हम उस ज़मीन पर खड़े होंगे जहाँ पर हमें अल्लाह के दीन के लिए बैकआउट किया गया था। यही मुनासबत थी उसमें। इस हदीस मुबारक में अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहिस्सलाम कि हैसु तकासमु अलल कुफ्र, तो तकासमु कौन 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 इसमें शरीक थे? कहा कि कुरैश और बनु किनाना। कुरैश और बनु किनाना ये दोनों आप देखिए मक्के में जितनी भी बड़ी बड़ी जंगें हुई हैं, मेरा जो दूसरा मुहाजरा है उसमें मैं बताऊँगा आपको इंशाअल्लाह कि उन जंगों में भी ये दोनों आपस में एक दूसरे की शराकत एक दूसरे के शरीक थे, बनू किनाना और कुरैश। अल्लाह के रसूल का जो नसब नामा है आप देखिए, मोहम्मद इब्नु अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल मुत्तलिब, ये बोलते जाइए, इब्नु हाशिम, इब्नु अब्दुल मुनाफ, इब्नु कुसई, इब्नु किलाब, इब्नु मुर्रा, इब्नु काब, इब्नु लुवाई, इब्नु गालिब, इब्नु फहर। ये जो फहर हैं यही कुरैश हैं। तो फहर के जो वालिद हैं उनका नाम है मालिक, मालिक इब्न नज़्र इब्न किनाना। एक किनाना बहुत मारूफ शख्सियत हैं, बहुत मारूफ, और इनकी ज़िंदगी पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा, खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो ही अल्लाह सुबहान व तआला ने बनु किनाना से कुरैश का इंतखाब किया है, बनु किनाना से कुरैश का इंतखाब किया है। तो ये जो किनाना है ये इनकी आल औलाद में एक नाम आता है कईस, एक नाम आता है मालिक, और दीगर नाम भी आते हैं। उनमें से जो नज़्र हैं उनकी नस्ल अलग है कुरैश, फिर वहाँ से एक खसूसी तौर पर उनका नाम लिया जाता है। हालांकि कुरैश किनाना से हैं, कुरैश किनाना ही से हैं, लेकिन कुरैश और बनो किनाना को अलग किया जाता है खसूसियत की वजह से। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के हमेशा हलीफ रहे हैं, और इस मुनासबत से भी उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब के साथ जो है यानी एक मुकाता किया, बैकआउट किया इन्होंने। ये जो बैकआउट किया गया है एक तहरीर तैयार की गई, इसमें लिखा हुआ ये था, खुद अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही बुखारी में, वज़ालिका अन्न कुरैशन व बनी किनानत तहालफत अला बनी हाशिमिन व बनी अब्दुल मुत्तलिब व बनी अल मुत्तलिब अल्ला युनाकिहुहुम वला युबायिहुहुम हत्ता युसल्लिमु इलैहिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि इनसे कोई निकाह नहीं करेगा। निकाह नहीं करेगा मतलब सिर्फ बात शादी की नहीं, यानी मुआमलात कुछ नहीं होंगे इनसे, खरीदो फरोख्त का मामला कोई इनसे नहीं करेगा, बातचीत और मेल जोल कोई इनसे नहीं रखेगा। हत्ता युसल्लिमु इलैहिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तक अल्लाह के रसूल को उनके सुपुर्द ना कर दिया जाए। ये एक दो दिन की बात नहीं थी, तीन साल का मामला था, ये बहुत बड़ी बात है। ये तहरीर लिखने वाला कौन शख्स था? अहले मक्का वैसे भी लिखने पढ़ने वाले लोग नहीं थे, बहुत कम लोग थे। उनमें से मोहम्मद इब्न साद अत्तबक़ातुल कुबरा में रहमहुल्लाह एक नाम उन्होंने लिखा है, मंसूर इब्न इक्रिमा इब्न हाशिम इब्न अब्द मुनाफ इब्न अब्दिद्दार, ये नाम उन्होंने लिखा है। हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने भी अलबिदाया में इस नाम को मोहम्मद बिन उमर अलवाकिदी के हवाले से लिखा है, गोया कि आपने इसी नाम को सही करार दिया है। एक और नाम भी मिलता है जो मोहम्मद बिन साद रहमहुल्लाह ने लिखा, तलहा बिन अबी तलहा अल अब्दरी। इब्न हजर रहमहुल्लाह ने अन्नज़्र इब्न हारिथ का नाम लिखा। आप तफासिर की किताबें पढ़िए, कुरान मजीद की मुतअद्दिद आयात हैं जिनकी तफसीर में शान नुज़ूल के तौर पर कि ये आयत करीमा उस काफिर के हक में नाजिल हुई, कौन? अन्नज़्र इब्न हारिथ, नाम आपने पढ़ा होगा अन्नज़्र इब्न हारिथ, इसका भी नाम लिया जाता है इस शख्स का भी। लेकिन हाफिज़ इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह ने ज़ादुल मआद में जिसका नाम लिखा है वो बगीज, बुग़्ज़ से, बगीज़ इब्न आमिर, बगीज़ इब्न आमिर इब्न हाशिम, और इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह ने इसी को सही कहा है, इसी को राज़ी करार दिया है। दिलचस्प बात यह है कि अबुल कासिम अब्दुर्रहमान अस्सुहैली रहमहुल्लाह, सुहैल इलाके का नाम है, इशबिलिया के ही अंदलुसी आलिम, छठवीं सदी हिजरी के 581 हिजरी सन वफात है इनका।
और रौदुल उन्फ जो सीरत इब्न हिशाम की शरह है, तफसीर में हमारे पास मौजूद है, देख सकते हैं बाद में आप, आपने बहुत मुफस्सल लिखा है इसमें। आपने लिखा कि जो कुरैश का नसबनामा लिखने वाले जो लोग हैं, यानी वो मुअर्रिखीन जिन्होंने कुरैश का नसबनामा तैयार किया, उन हजरात में एक नाम आता है अबू अब्दुल्ला मुसअब इब्न अब्दुल्ला इब्न मुसअब अज़ुबैरी, ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु के खानवादे से हैं, 236 हिजरी सन वफ़ात है उनका, अनसाब कुरैश आप देख लीजिए बाद में, मौजूद है यहाँ पर जहाँ नुमाइश की जा रही। उसमें उन्होंने सिर्फ दो नाम लिखे हैं, एक नाम है मंसूर, लेकिन वो मंसूर इब्न इकरिमा नहीं है, मंसूर इब्न शुराहबील, मंसूर इब्न शुराहबील इब्न हाशिम इब्न अब्दुल मुनाफ इब्न अब्दुद्दार, एक नाम तो ये है। और दूसरा नाम वो है जो इब्नुल क़य्यिम ने जिक्र किया, बगीद इब्न आमिर, और इसी को आपने सही करार दिया, अबुल कासिम अस्सुहैली रहमहुल्लाह ने। इन सारी बातों को लिखने के बाद अबुल कासिम अस्सुहैली रहमहुल्लाह ने एक नुक्ता बयान किया, उन्होंने लिखा कि ये जो अबू अब्दुल्ला ज़ुबैरी हैं और उनके दीगर इख्वान भी हैं, उनके खानवादे के लोग जिन्होंने अपने कौम के नसब नामे का बहुत लिहाज रखा, कहा कि अज़ुबैरियून अअलमु बिअनसाबि कौमिहिम, ये अपने कौम के नसब नामे से ज़्यादा वाकिफ़ हैं। तो इन्होंने बगीज़ इब्न आमिर, ये भी कुरैशी हैं, उनका नाम इन्होंने ज़िक्र किया कि यही शख्स है जिसने तहरीर लिखा था और अल्लाह सुबहान व तआला ने उसके हाथ को शल कर दिया था, ज़िंदगी में कभी उसका हाथ काम नहीं कर रहा था। बहरहाल ये जो बायकॉट किया गया है ये कोई छोटी मुद्दत नहीं है, 3 साल की मुद्दत है, अंदाज़ा लगाइए आप, 3 साल की मुद्दत। मोहम्मद इब्न इसहाक इब्न अल-यसार अल-मतलबी रहमहुल्लाह, जिनको इब्न हजर ने कहा कि इमाम फिल मगाज़ी तकरीब तहजीब में, उनकी अपनी अलमगाज़ी तो मेरे पास नहीं है, लेकिन इब्न हिशाम रहमहुल्लाह ने उनकी सारी इबारतें नकल कर दी हैं। सैयद इब्न हिशाम किसी के पास है तो उनके पास अलमगाज़ी है इब्न इसहाक की। तो इब्न इसहाक रहमहुल्लाह ने ये बात लिखा कि 3 साल का जो मुकाता था उसको उन्होंने लिखा कि सनतैनी औ सलासन, 2 साल या 3 साल, ऐसे उन्होंने लिखा है शक के साथ। लेकिन मूसा इब्न उकबा रहमहुल्लाह ने अपनी अलमगाज़ी में जज्म के साथ लिखा कि सलासीना सना, 3 साल, और यही सही है, 3 साल की मुद्दत है, और 3 साल की मुद्दत बहुत बहुत बड़ी मुद्दत है। इसके बाद जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो मेरे मौजू का लुबिलुबाब है, रूह है मेरे मौजू की, सुलबुल मौजू जिसे कहते हैं, यानी इन 3 साल दौर में हुआ क्या, क्या कुछ वाकयात हुए, ये हकीकत में हर शख्स के यानी का दिल का सवाल है कि क्या हुआ होगा 3 साल की मुद्दत में, कोई छोटी मुद्दत नहीं है ना, ये जो दौरा है दौरा अलमिया 3 दिन का है, कोई अगर इसकी रिपोर्ट तैयार करना चाहे तो 3 दिन से बता कितनी बातें लिखेगा, वो कितनी बातें होंगी, तो ये 3 साल की मुद्दत को कैसे बयान किया जाएगा, कितनी बातें होंगी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जो हदीस मुबारक अभी मैं आपको पढ़ करके सुनाया था ना कुछ देर पहले किताबुल हज से, उसी हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने, सनद तो बिल्कुल दूसरी है लेकिन अल्फाज कदरे बदले हुए, इमाम बुखारी ने इस हदीस मुबारका को किताबु मनाकिबिल अंसार में भी लाए हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के अलजामिउस सही पढ़ने वाले जो लोग हैं वो इस बात से वाकिफ होंगे यकीनन कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जो किताबु अहादीसिल अंबिया लाए ना सही बुखारी में, किताबु अहादीसिल अंबिया, उसके बाद किताबुल मनाकिब, उसके बाद किताबु फ़ज़ाइल सहाबा, उसके बाद किताबु मनाकिबिल अंसार, फिर उसके बाद किताबुल मगाज़ी। इस सिलसिले में हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह कहते हैं कि किताबु अहादीसिल अंबिया के बाद की जो 3 किताबें हैं, किताबुल मनाकिब, किताबु फ़ज़ाइल सहाबा, किताबु मनाकिबिल अंसार, ये 3 किताबें नहीं हैं, ये सब मिलाकर के किताबु अहादीसिल अंबिया के साथ पूरी 1 किताब है। यानी किताबु अहादीसिल अंबिया में अंबिया बनी इसराइल और दीगर अंबिया और बनी इसराइल के वाक़यात सब दर्ज करने के बाद किताबुल मनाकिब से अल्लाह के रसूल की सीरत शुरू होती है। आप देखिएगा एक मरतबा
अल्लाह के रसूल की सीरत शुरू होती है, तो किताबुल मनाकिब नहीं है, वो बाबुल मनाकिब है, तो अल्लाह के रसूल की सीरत है वो। फिर फजाइल सहाबा क्यों, ये बताने के लिए कि अल्लाह के रसूल पर जो ईमान लाए उनके क्या फजाइल हैं। फिर किताबुल मनाकिब अंसार में आप देखिए, फिर मक्के की तारीख, हबशा की तारीख, फिर ये जो मुकाता हुआ है वो बैकाट का, वो सब चीज़ें फिर आपने जिक्र की हैं। तो ये बात मैं इसलिए बता रहा था कि किताबु मनाकिब अल अंसार को, जो किताबुल मगाज़ी से पहले है, उसमें एक बाब कायम किया इमाम बुखारी ने, कहा कि बाबुन मुनवन मुजाफनी बाबुन तकासुमुल मुशरिकीन अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी मुशरिकीन का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में अतकासुम अहदो पैमान, एक मुआहदा अल्लाह के रसूल को कत्ल करने से मुतालिक या बैकाट करने से मुतालिक, ये बाब आपने कायम किया। इस बाब को कायम करने के बाद इमाम बुखारी ने रहमहुल्लाह सिर्फ एक हदीस लेकर के आए, वही हदीस है अभी हुरैरा, अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपने हुनैन को जाने का इरादा किया, कहा कि मंजिलुना गदन इंशाअल्लाह बिखैफ बनी किनाना हैथु तकासमु अलल कुफ्र। इस हदीस से मुतालिक बातें मैंने आपको आगे बता दी हैं। ये हदीस मुबारक इमाम बुखारी लाए रहमतुल्लाह, और इस ये हदीस, इसके बाद कुछ नहीं, इस हदीस की शरह करते हुए हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने जो बात लिखी वो हैरान कुन है। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने लिखा कि लम्मा लम यस्बुत इंदल बुखारी शैउम मिन हादिहिल किस्सा, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह को इस बाब के तहत तीन साल जो दौरे हिसार है उससे मुतालिक कोई तफसीलात इमाम बुखारी के पास नहीं है, या आपके मेयार पर जो अहादीस है वो नहीं है, जिसकी वजह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कहा कि लम नस्बुत इंदल बुखारी शैउ मिन हादिहिल किस्सा इक्तफा बिइराद हदीस अबी हुरैरा, बस अबू हुरैरा से मुतालिक हदीस लाने पर आपने इक्तफा किया। कहाँ तीन साल का दौर, कहाँ ये एक हदीस मुबारक दो सत्रों में, समझ रहे इस बात को। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने कहा वज़ालिका अन्ना हादल हदीस दलील अला असल किस्सा, अन्न ज़ालिका दलालतन अला असल किस्सा, ये हदीस मुबारक है दो सत्रों में, लेकिन तीन साल दौर हिसार की जो तफसीलात हैं उस पर ये दलालत करता है, ये दलालत करती है हदीस मुबारक कि एक किस्सा है जो बहुत मुफस्सल है, बस उसको मुख्तसर इमाम बुखारी लेकर आए हैं। इब्न हजर ने एक दिलचस्प बात कही, कहा कि मगाजी पर लिखी गई जो किताबें हैं अल्लाह के रसूल की सीरत पर, उसमें इन तीन साल दौर हिसार को जो मुफस्सल बयान किया गया है ना, जिसमें ज़ईफ़ रिवायात की भरमार है, कहा कि ये सारी रिवायात इस असल हदीस की शराह के तौर पर, यानी अहलुल मगाजी लेकर आए हैं। समझे आप इस बात को, तो गौर कीजिए आप कि ये दो सत्रों वाली हदीस असल है, बाकी जितनी भी रिवायात हैं वो तकरीबन 95% से ज़्यादा रिवायात सब के सब ज़ईफ़ हैं। सही अहादीस इन तीन साल दौरे हिसार से मुतालिक हमें नहीं मिलती हैं कि क्या हुआ होगा। सुभान अल्लाह की लाजीम, अल्लाह की मंशा देखी, अल्लाह की हिकमत देखी। अभी हमारे मुआसिर उलमा में एक आलिमदीन है, सूडान के अफ्रीकी आलिम है, रहते रियाज में हैं, मुअम्मर आलिमदीन है, मैं समझता हूँ 70 से ऊपर आपकी उम्र होगी, दुक्तूर महदी रिस्कुल्ला, आपकी किताब है अस्सीरा अस्सीरतुन नबविया फी ज़ौइल मसादिरिल असलिया, मौजूद है, आप देख सकते हैं, अरबी नुस्खा भी है, उसका मुतरजम भी है दारुस्सलाम से। इसमें इन्होंने इस बात की कोशिश की कि मसादिर असलिया से सीरत नबवी को नबविया को लिखा जाए और सेहत व ज़ौफ़ के इल्तिज़ाम के साथ, एहतमाम के साथ। इस किताब में भी इन्होंने शेब अबी तालिब के हादिसे को लिखने के बाद आपने लिखा कि वलम यरिद, इस वाक़े से मुतालिक वलम यरिद हादिहिल मुकाताअतु बितफसील फी सिहा, असिहा यानी सिर्फ सही बुखारी सही मुस्लिम नहीं या कुतुब सित्ता नहीं,
यानी अदवावीन सुन्ना, दवावीन सुन्ना जो भी हैं, जितने भी दवावीन सुन्ना हैं, जितनी भी अहादीस की किताबें हैं मुतून से मुताल्लिक, कहा कि सभी किताबों में जितनी भी मरवियात सही हैं, सही आसानी से मिलती हैं, उनमें इस मुकाता, इन तीन सारा दौर से मुताल्लिक कोई बात हमें नहीं मिलती है सिवाय उस हदीस मुबारका के जो इमाम बुखारी ने अपने जामे और सही मिलाए हैं। और उसमें तो बिल्कुल मुख्तसर इशारा है। ये दुक्तूर महदी रिस्कुल्ला ने कहा, कितनी बड़ी बात है, यानी कितना दिरासा क्या होगा तब जाकर के इन्होंने ये बात लिखी। और मुझे काफ़ी खुशी हुई क्योंकि मैंने भी जब दिरासा किया मुझे भी वो चीज़ें नहीं मिल पा रही थी। जब हम इन जैसे असहाब इल्म इब्न हजर और इन जैसे असहाब इल्म को पढ़ते हैं इस तरह के अल्फाज कि लम यसबुत लम यरीद, तो इससे ये बात मिलती है कि जो ये मतलब कितनी बड़ी बात है। यानी बहुत कुछ तहकीक के बावजूद भी इस तरह की रिवायत हमें नहीं मिलती है कि इन तीन सारा दौर में हुआ क्या होगा, क्या हुआ होगा। एक और बात मैं आपको बताता हूँ, हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह की जो असीरा अन्नबविया है अलविदाया व निहाया हमारे पास मौजूद है, मुहक्क़क़ नुस्खा यहाँ रखा हुआ देखिए, उसमें आप देखिए गालिबन तीसरी जिल्द में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को इतनी तफसील से बयान किया उन्होंने उन्हीं रिवायत के ज़रिए से। और उसमें शेब अबी तालिब का जो हादिसा है उसमें इतनी रिवायात हैं। शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह ने जब उसकी जो तहकीक की असीरा नबविया की, हमारे पास मौजूद है आप देखिए सहीह असीरा नबविया, वो जो तकरीबन 30-40 सफहात पर जो किस्सा है उसे आपने मुख्तसर कर दिया, सारी रिवायत को उन्होंने हाजिर कर दिया जो जो ज़ईफ़ रिवायत है, और सही रिवायत की बुनियाद पर अगर उसको पढ़ना चाहें आप तो मुख्तसर तरीन बातें मिलेंगी आपको। लेकिन इस सिलसिले में कुछ मुरसल रिवायात मिलते हैं, जैसे अबुल अस्वद अल असदी मारूफ ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु के खानवादे से हैं, उनका नाम है मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान इब्न नौफल इब्न खुवैलिद अल असदी अल कुरैशी, बनु असद से हैं। ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु वो भी बनु असद से हैं। तो इनकी कुछ रिवायात हैं मुरसल रिवायात, और इमाम ज़ुहरी से वो भी कुरैशी हैं बनु ज़हरा से, मोहम्मद इब्न मुस्लिम इब्न उबैदिल्लाह इब्न अब्दुल्लाह इब्न शिहाब अज़ुहरी 125 हिजरी सन वफ़ात है उनका, इमाम इब्न शिहाब अज़ुहरी का, और अबुल अस्वद अल असदी का 135 हिजरी सन वफ़ात है या 134 हिजरी सन वफ़ात है। इन दो असहाब इल्म से कुछ रिवायात मिलती हैं लेकिन मुरसल हैं रिवायात। और उरवा बिन ज़ुबैर रहमतुल्लाह वो तो उनको तो मदरसतुल मगाज़ी का राइद कहा जाता है, जैसे मदरसतुल हदीस कहते हैं ना, जैसे अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को मदरसा तफसीर का राइद कहा जाता है, वो सरखेल थे वो। वैसे उरवा बिन ज़ुबैर रहमतुल्लाह 94 हिजरी सन वफ़ात है, फ़ुकहाए सबा में से हैं, मिन उलमाए मदीना, तो वो यानी एक तरह डाली उन्होंने, इसकी दाखबैल उन्होंने ही रखी, जो सीरत नबविया से मुतालिक सबसे पहले कलम उठाया तहरीर की उन्होंने। इन से भी कुछ रिवायात मिलती हैं लेकिन सब मरासील, जिसमें इन तीन सारा दौर से मुतालिक हमें बात मिलती है। ये बात मैं आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ कि जो सारी जो रिवायात मुरसल रिवायात हैं इन्हीं रिवायात को रख करके शेब अबी तालिब से मुतालिक तफसीली बातें अहलुस्सियर अपनी अपनी किताबों में दर्ज किए हैं, और इसी को रख करके उन्होंने उस असल मतन को जो इमाम बुखारी ने अपने अलजामे सही मिलाए हैं उसको असल मतन के तौर पर रख करके इन्हीं सारी रिवायात को रखकर इसकी शरह की है। इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह के दलाइल नबुव्वा या इब्न नुअैम की या दीगर जिन्होंने भी इब्न इसहाक़ को ले लें, इब्न हिशाम को ले लें, मूसा बिन उक़बा को ले लें, सभी बात के, अब हम बात के उलमा के अगर बात करें, ज़ादुल माद की बात हो या फिर इब्न कथीर की बात हो या दौरे हाजिर में 50 लोगों ने सीरत पर लिखा रहीउल मख्तूम की बात लेने, सभी असहाब इल्म ने इन्हीं रिवायात को रख करके उसकी शरह की है, उसको मुफस्सल तौर पर बयान किया है। आप अलैहिस्सलाम का ये जो मुकाता हुआ था 3 साल पर, तो ये 3 साल दौर में इन मुरसल रिवायात की रोशनी में कितनी बातें हमें मिलती हैं वो बातें मैं आपके सामने रखूँगा। एक बात ये मिलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके सहाबा को और बनु हाशिम और बनु अल मुत्तलिब के सभी गैर मुस्लिमीन सभी कुफार भी इस बायकाट में शामिल थे, उनको भी उसमें दाखिल किया गया,
खूनी हमीयत की बुनियाद पर वो दाखिल हुए थे, सिवाय अबू लहब और उसके घराने के लोग। वो उसमें जुदा उनसे जुदा था और इफ्तिखार भी करता था वो कि मैं देखो मैं इनसे जुदा हूँ, मैं इनसे अलग हूँ। एक वाकया हमें ये मिलता है कि अबू तालिब हर रात सोने के वक्त में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके बिस्तर पर लिटाते और कुछ लोगों को उनकी निगरानी के लिए खड़ा करते कि जब तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी तरह सो नहीं जाते उनकी निगरानी करते रहे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी तरह सो जाते तो अबू तालिब इन सब लोगों से कहते कि जाइए अपने अपनी जगहों पर जाके सो जाइए। फिर अल्लाह के रसूल को बेदार करते और बेदार करके अपने बिस्तर पर या अपने बच्चों के किसी बच्चे के बिस्तर पर अपने बेटों की वहाँ सुलाते और अपने बेटे को फिर वहाँ जाकर वहाँ सुलाते ताकि एक किसी को ये निशानदेही ना हो कि अल्लाह के रसूल कहाँ सोए हुए हैं। इब्न इसहाक वगैरह ने इस वाक़े को जिक्र किया है लेकिन सब मरासिल के कबील से। एक वाक़या हमें मिलता है, एक और वाक़या हमें मिलता है कि इन तीन साल दौरे हिसार में क्या हुआ होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके दीगर सहाबा और बनू हाशिम बनू मुतलिब के कुफार भी जो वहाँ रहते थे इनके पास कोई चीज़ पहुँचती नहीं थी। इब्न इसहाक कहते हैं ला यसिरु इलैहिम शै इल्ला सिर्रन मुस्तखफियन, कोई चीज़ पहुँचती नहीं थी इनके पास, बस छुप छुपा के कोई आके कुछ चीज़ें लेके दे के चला जाता। हकीम इब्न हिजाम रज़ी अल्लाह अन्हु जो उस वक्त मुसलमान तो नहीं थे, खदीजा बिनती खुवैलिद रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मुल मोमिनीन के भांजे थे, फूफी थी उनकी वो, तो ये रात में अपने ग़ुलाम के साथ एक दो ऊँटों पर बहुत सारे खाने पीने की चीज़ें लाद कर ले आते। एक मतलब अबू जहल ने देख लिया और रोक दिया उनको। मक्के के एक और साहब थे, एक संजीदा इंसान अबुल बुख्तरी कुनियत से मशहूर हैं, अबुल बुख्तरी इब्न हाशिम, वो आया और आकर के अबू जहल पर लानतान करने लगे कि ये हकीम इब्न हिजाम हैं और उनके साथ उनका ग़ुलाम है, अपने फूफी के पास जा रहे हैं अपनी अशिया देने के लिए, उनके घर की अशिया देने के लिए, उनके घर में जो खाने पीने की अशिया हैं वो देने के लिए जा रहे हैं। इस मामले में अबू जहल से वो उलझने लगे कि तुझे क्यों उलझन है, ये उनसे झगड़ा करने लगा, लड़ने लगा, तू मैं होने लगी। तो अबुल बुख्तरी जो साहब हैं बड़े सजीदा इंसान थे, उन्होंने एक हड्डी का टुकड़ा पड़ा हुआ था, शायद ऊँट का जबड़ा पड़ा हुआ था वहाँ पर, वो लिया लेकर के अबू जहल के सर पर मारा तो खून बहने लगा उसको। ये वाकया मक्के में बहुत मशहूर हो गया लेकिन कुफार चाहती थी कि ये वाकया किसी तौर पर भी, जिस तरह से शेब अबी तालिब में खाना नहीं पहुंचता है, पानी नहीं पहुंचता है, दीगर चीज़ें नहीं पहुंचती हैं, ये खबर भी ना पहुंचे। क्यों? ताकि हंसेंगे ना लोग हम पर, अबू जहल को मारा गया वो बिस्तर पर है मरीज है। आज की जो मीडिया है ना क्या करती है, देखिए आप जिस मुसलमानों से मुतालिक ऐसी बातें पहुँचा देते हैं लोगों में। अभी मसलन ताज़ा बातें लीजिए, आप शाहीन बाग को ले लीजिए आप, वहाँ जो अमन के साथ बैठे हैं उनका जो दर्द है, या वो जिस तरह से हुकूमत की वफादारी का सबूत दे रहे हैं, वो खबर मीडिया नहीं पहुंचाना चाहती गोदी मीडिया। लेकिन कोई एक आध आदमी शरारतन कोई इधर की उधर की बात कह देता है तो वो बात बहुत आम हो जाती है कि नहीं, उसको उछाल देते हैं। बिल्कुल यही बात है। तो ये एक वाक़ हमें मिलता है जो इब्न इसहाक ने जिक्र किया। हकीम इब्न हिजाम रज़ियल्लाहु अन्हु उस वक्त मुसलमान तो नहीं थे लेकिन बहुत सारी चीज़ें वो पहुंचाया करते थे। इसी तरह से एक और वाक़ हमें मिलता है जो बहुत ही अजीब है, सही बुखारी की हदीस है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने किताबुल अतइमा में एक बाब कायम किया है कि बाबू मा काना अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व असहाबहु याकुलून, सहाबा की अल्लाह के रसूल की ग़िज़ा क्या थी, क्या खाया पिया करते थे। इस बाब के तहत आपने जो हदीस मुबारक लाए हैं वो आगाज़ नबूवत से लेकर के मदीने की ज़िंदगी तक भी मुहित है, लेकिन साहब वाक़ा साबिर में वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु का जो वाक़ा है वो शेब अबी तालिब से भी जुड़ा हुआ है। साबिर में वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रईतुनी साबिअ सबअ, कि मैं आगाज़ नबूवत में सात लोग जो इस्लाम लाए थे उनमें से मैं भी एक था। कहा कि मालना तआमुन इल्ला वरक़ुश शजरा इल्ला वरक़ुल हबला, ऐसे अल्फाज आते हैं। दरख्त के पत्ते थे, मखसूस किस्म का दरख्त था, वो पत्ते हम खाया करते थे
और सात बिन वक़ास ने कहा हत्ता यज़ा अहदुना कमा तज़ा अशात, कमा तज़ा अशात। रफ़ई हाजत के तौर पर बकरियाँ कोई मेघनी की तरह हमारा मामला हुआ करता था। ये तो सही बुखारी की हदीस है। सही मुस्लिम की किताब ज़ुहद व रक़ाइक में एक और हदीस मुबारक है, उतबा बिन गज़वान रज़ियल्लाहु अन्हु, ये भी साबिकीन अव्वलीन में से हैं और 17 हिजरी में इंतकाल हुआ इनका अहद फ़ारूक़ी में, बसरा के गवर्नर थे, बसरा के गवर्नर थे और लोगों को खुतबा दे रहे थे और खुतबा देते हुए लोगों को आखिरत से मुतालिक एहसास दिला रहे थे कि आखिरत की ज़िंदगी असल है, दुनिया की ज़िंदगी कुछ नहीं है। ये सारी बातें बताते हुए उतबा बिन गज़वान रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बात कहा कि मैं भी उन लोगों में से था जब सिर्फ 7 लोग इस्लाम कबूल किए थे, उनमें से मैं भी था। और उन्होंने कहा कि मा लना तआमुन इल्ला वरक़ुश शजरा, सिर्फ दरख्त के पत्ते हम खाते थे, हत्ता करहत अजदाकुना, हमारे जबड़े ज़ख्मी हो गए थे, हमारे जबड़े ज़ख्मी हो गए थे खा खा करके। हम मदरसे के तलबा हैं, हमारे लिए खाने पीने की चीज़ें बहुत अच्छी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसके बावजूद भी कभी ऐसे होता है हमारे साथ मामला। कहा कि हत्ता करहत अजदाकुना, ये हमारा मामला हो गया था। कहा कि इल्तकत तो बुरदतन, एक चादर मुझे कहीं हाथ हाथ लगी मेरे, तो शकक तो फशक तो हा बैनी व बैना साद, उसको मैंने दो हिस्से किए, एक मेरे लिए एक साद के लिए, यानी साद बिन वक़ास के लिए रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन। कहा कि फतज़र तो बिनिसफ़ हा व तज़रा साद बिन निसफ, आधी मैं अपने इज़हार के लिए उसको इस्तेमाल किया, आधी साद बिन वक़ास ने रज़ी अल्लाह अन्हु। ये सब जो वाक़ियात हैं इसका एक बड़ा हिस्सा उससे भी ताल्लुक़ रखता है। रौज़ुल उन्फ की उन्फ़ के जो मुसन्निफ़ हैं अबुल कासिम सुहैली रहमतुल्लाह, उन्होंने साद बिन वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु से मुतालिक लिखा कि वो कहते हैं कि एक दिन मुझे बहुत भूख लगी, बहुत भूख लगी। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि मैं ऐसे चलता फिरता रहा, हत्ता वतीतु ज़ात लैलतिन अला शैइन रुतब, कोई बिल्कुल गीली चीज़ थी उस पर मैंने अपना पैर रखा, फवज़अतुहु फी फमी, बस भूख की वजह से मैंने उसे अपने मुंह में डाल लिया, वबलअतुहु मैंने निगल भी लिया उसको, वमा अदरी मा हुआ इलल आन। साद बिन वक़ास कहते हैं कि ये क्या चीज़ है मुझे अभी तक भी नहीं मालूम, मैंने क्या खा लिया मैंने। वो कहते हैं इब्न इसहाक़ रहमतुल्लाह ने इस वाक़े को लिखा है अपने अलमगाज़ी में कि मैं तहारत के लिए बैठा हुआ था तो मुझे कोई खुरदुरी चीज़ मेरे हाथ लगी, मैंने उसे निकाला, ज़मीन में फंस गई थी, तो ऊँट का चमड़ा था वो सूखा और सख्त हो गया था, उसे मैंने पानी में एक दो दिन भिगोया, मैंने अच्छी तरह धोया उसको, साफ़ किया, फिर उसको मैंने सुफूफ की तरह बनाया, मैंने उसको बिल्कुल पाउडर की तरह उसे पानी में डाल करके मैंने 3 दिन मैंने उसको पिया। साद बिन वक़ास कहते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, ये सब हमें हादिसात मिलते हैं। वलीद इब्न मुग़ीरा को कौन नहीं जानते हैं, सरदारान कुरैश में एक मारूफ नाम, इसने ऐलान कर दिया था कि जो भी तिजारत के काफिले आते हैं कोई भी शख्स यहाँ से ख़रीद ना पाए, यानी शेबे अबी तालिब से कोई भी शख्स ख़रीद ना पाए, आप ही ख़रीद लें, आपको ज़रूरत नहीं है तब भी आप ख़रीद लें, उनको ख़रीदने ना दें, या कम अज़ कम वो आने वाले तिजारती काफिलों से कह देता था कि इतनी कीमत बढ़ा दो, इतनी कीमत बढ़ा दो कि शेबे अबी तालिब से कोई भी आकर के ख़रीद ना पाए। इन लोगों ने कहा कि अगर हमसे कोई खरीद नहीं ख़रीदेगा तो, कहा कि मैं पैसा दे दूंगा उसका। तो अबू लहब ने जब भी तिजारती काफिले आते तो कहता कि कीमतें बढ़ा दो, खूब कीमतें बढ़ा दो, अगर कोई तुमसे ख़रीदने नहीं आता है कीमत की बढ़ने की वजह से, जाते वक्त सारा पैसा मैं दे दूँगा आपको और तुम ले करके जाओ। इस तरह से सताया करता था। हालांकि देखो आप, ये सूरत जो मुबारका है सूरत लहब, इस हादसे से पहले नाजिल हुई है अलल इत्तिफाक़। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया तब्बत यदा अबी लहब व तब, मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, यानी इसने कहा कि जो है मतलब आप कीमतें बढ़ा दें, इनको नहीं ख़रीदना चाहिए, बस जो पैसा है मैं दे दूँगा आपको। सुभान अल्लाह, यानी जब इस हादसे को आप रख कर के देखिए आप किस कदर इनके अंदर शरारतें थी। ये सब वाक़ियात इब्न इसहाक़ ने लिखा है रहमतुल्लाह। एक और वाक़िया जो तबक़ातुल कुबरा में इब्न साद ने लिखा है वो ये कि फ़कानु ला यख़रुजून इल्ला फ़ी मौसमिन मिन मौसम, सिवाय हज के दिनों के अलावा कभी और नहीं निकला करते थे। हज के दिनों में इनके लिए थोड़ी सहूलत होती थी, ये बाहर जाते थे और
और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेबे भी तालिब में थे, तब भी वहाँ जो कुफार थे उनको या जिससे कहीं मुलाकात होती है उसको, और मौसम हज में तो आप बराबर दावत तबलीग में मुस्तमिर थे, आप बराबर कायम थे। आप ऐसा नहीं कि 3 साल बैकाट की वजह से आप खामोश बैठ गए हों। देखिए इसमें एक इबरत की बात है, इसमें नसीहत की बात है। मैंने शुरू में कहना चाह रहा था आपको कि मेरा जो मौजू है सिर्फ मरवियात शेबे भी तालिब पर गुफ्तगू मुझे करना है, इससे मुस्तफाद फवाइद नताइज ये मुझे नहीं बयान करना है, क्योंकि मेरे एक तो वक्त नहीं है, मुझे असल वाक़ आपको बताना मकसूद था। खैर मैं असल बात आपको बता देता हूँ। एक और बात हमें ये भी मिलती है दलाइल नबुव्वा अबू नुआइम अल-इस्फ़हानी की जो है, लेकिन ये हदीस इब्न अब्बास मुनक़ता होने की वजह से ज़ईफ़ है, इनक़िता है इसमें। अब्दुल्लाह बिन अब्बास, लेकिन जो रिवायत इसमें जो अल्फाज मिलते हैं वो ये, इब्न अब्बास कहते हैं फ़हलक मिन्ना मन हलक, एक तवील रिवायत है, उसका एक क़िता है ये फ़हलक मिन्ना मन हलक। इस रिवायत को रख कर के सीरत निकार ने ये नतीजा अख्स किया है कि इन 3 साल दौर में बहुत सारे लोगों की वफात भी हुई, कहा कि फ़हलक मिन्ना मन हलक, लेकिन वो कौन कौन है इनके नाम नहीं मिलते हैं, लेकिन कुछ लोगों की यकीनन वफात हुई है, जिस तरह से कुछ लोगों की वहाँ पर विलादत हुई है खुद इब्न अब्बास की। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने अल इसाबा फी तमीज़ सहाबा, उसमें अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा का जो तर्जमे हयात आपने लिखा उसमें इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मुतालिक लिखा कि वुलीदा व बनू हाशिम फी शेब, ऐसा लिखा है कि बनू हाशिम शेबे अभी तालिब में थी तो वहाँ पर आपकी विलादत हुई। इनके वालिद अब्बास, इनकी वालिदा उम्मुल फ़ज़ल वहीं पर थी और वहीं पर इनकी विलादत हुई अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की, यानी अब्दुल्लाह बिन अब्बास की रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन। यहाँ पर एक बात आपको ये भी बताना है कि अबू तालिब ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीमत और आपका बुलंद ख्याल होना और आपकी हिम्मत और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो चाहत आपकी दिल में थी फितरी तौर पर बहसत चचा और अल्लाह के रसूल की जो अच्छे उम्दा औसाफ थे, इस पर आपने कुछ अशार कहे। उन अशार को अल्लामिया कहा जाता है। हर शेर जो है हरफुल्लाम पर मुंतहा होता है, इस वजह से इसको अल्लामिया कहा जाता है, जैसे इब्न तैमिया के अशार वगैरह। लेकिन ये जो कसीदा है काफ़ी तवील कसीदा है। इब्न हिशाम रहमतुल्लाह ने इस कसीदे को शेबे अबी तालिब के हवादिस में नहीं जिक्र किया है, लेकिन हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने अलबिदाया में जो अल्लाह के रसूल की सीरत को उन्होंने लिखा और कहा कि इब्न हिशाम को इन अशार को, इस कसीदे को जो अबू तालिब का कसीदा है, ये शेबे अबी तालिब के हवादिस में दर्ज करना चाहिए था, लेकिन वो बहुत पहले दर्ज कर दिए। तो बात के सीरत निगारों ने भी, सीरत इंसाइक्लोपीडिया वालों ने तो इन अशार को लेकर के इसकी अच्छी शराबी की, ज़रूर देखेगा आप। तो इसमें जो है इन्होंने जो अशार कहे हैं, इब्न कसीर के जो अल्फाज हैं रहमतुल्लाह, आपने कहा कि सबउल मुअल्लक़ात पर भारी पड़ते हैं अशार, भारी पड़ते हैं अशार। इसके इसमें जो तबीर हैं, इसके जो असालिब हैं, अल्फाज का जो ज़ख़ीरा है, और अगर फ़िक्र और सोच की बात करते हैं, इतना उमदा ख्याल जो इसमें जो उन्होंने रखा है इब्न अबू तालिब ने, बहरहाल ये भी उसके अंदर मौजूद है। आखिरी बात जो इससे मुतालिक हवादिस से मुतालिक कि सूरत दुखान, उसमें जो आयत करीमा है फ़रतकब यौम तअति समाउ बिदुखान मुबीन, फ़रतकब यौम तअति समाउ बिदुखान मुबीन, दुखान मुबीन क्या है? जमहूर मुफस्सिरीन तो क़यामत की अलामत में से इसको शुमार करते हैं, लेकिन अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बिदुखान मुबीन यानी दुखान मुबीन को वो धुआं मुराद लेते हैं जो भूख की वजह से एक आदमी ऊपर देखता तो उसे अंधेरा नज़र आता था। दरअसल ये बताना मकसूद है कि एक वाकया मिलता है हमें अहादीस की किताबों में, सही बुखारी वगैरह में। इमाम बुखारी ने तो इस वाक़े को कई जगह पर लाए हैं, आपकी आदत है इमाम बुखारी की रहमतुल्लाह। वो वाकया क्या है कि जब कुफार ने अल्लाह के रसूल को खूब तकलीफ़ दी, सताया और ईमान भी नहीं लाए, तो आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें बद्दुआ की, अल्लाहुम्मा अलैहिम बिसबईन कसबई यूसुफ, 7 साल की जो कैद साली थी यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में, अल्लाह बतौर अज़ाब के इन पर तो दोहरा उसको। और इतनी तकलीफ़ हुई इनको कुफार मक्का को इस बद्दुआ के नतीजे में कि हत्ता अकलू अलजुलूद वलअज़ाम, और बास्तुरुख में सही बुखारी है कि हत्ता अकलू अलमैता, मुर्दार तक खाने लगी, चमड़ा खाने पर मजबूर हो गए, हड्डियाँ चूसने पर मजबूर हो गए। लेकिन मुझे बताना मकसूद ये है कि ये वाकया है कब का। इस सिलसिले में जितनी भी अहादीस मिलती हैं
इब्न हजर रहमतुल्लाह जैसा वसी इल्म रखने वाला एक अजीम मुहद्दिस इब्न हजर रहमतुल्लाह कहते हैं कि अगर इन सारी अहादीस को अगर एक वाक़या तस्लीम करें तो फिर तारुज लाजिम आएगा इसमें, यानी आप तदबीक दे ही नहीं सकते। अगर इस सारी अहादीस को आप अगर एक वाक़या माने, आपको लाजमी तौर पर तहद्दुद मानना ही पड़ेगा कि ये वाक़या मुतअद्दिद मरतबा हुआ है, यानी बद्दुआ अल्लाह के रसूल ने मुतअद्दिद मरतबा की है, और इन पर जो सख्त हालत आई कुफार मक्का पर वो भी एक से ज़ायद मरतबा, वो इस वजह से कि इन तुरुख में ये बात मिलती है कि इसका ताल्लुक़ मदनी ज़िंदगी से है, और एक बात ये मिलती है कि इसका ताल्लुक़ मक्की की ज़िंदगी से है। इसलिए कि अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि बिदुखान मुबीन से मुराद भूख की वजह से उनकी निगाहों में जो उनकी आंखों में जो अंधेरा जो आ जाता था वो मुराद है। और फिर सूरह दुखान की जो वो आयत करीमा है यौम नबतुल बदशा अल-कुबरा, अल-बदशा अल-कुबरा, इससे मुराद ग़ज़वा बद्र है, इससे मुराद ग़ज़वा बद्र है। और अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि इससे मुराद बद्र है, ग़ज़वा बद्र। और तारीख़ के एतबार से बात साबित शुदा है कि अबू सुफियान अल्लाह के रसूल के पास मदीने में बद्र के वक़ूअ से पहले कभी नहीं आए हैं, जबकि इस हदीस में ये बात मालूम होती है कि अबू सुफियान अल्लाह के रसूल के पास आए इस्तिस्का के लिए, इस्तिशफा के लिए, कि आप हमारे लिए अल्लाह से दुआ कर दें, हमें पानी की ज़रूरत है, खुशहाली की ज़रूरत है। गौर तलब बातें। और डॉक्टर अकरम ज़िया असीरा नबविया सहिया में शेब अबी तालिब के हवादिस में इस वाक़े को जिक्र किया है। अगर ये बात मान ली जाए कि इस हादसे में तअद्दुद है, एक से ज़ायद मरतबा हुआ है, मक्के में भी हुआ है, तो गौर तलब बात यह है कि 3 साल का बायकॉट इन लोगों ने किया है और पानी की तलब के लिए दुआ की तलब के तौर पर अल्लाह के रसूल की खिदमत में हाजिर हुए। सुभान अल्लाह, कितने ताज्जुब की बात है। इन्होंने कभी पानी तलब नहीं किया, कभी खाना तलब नहीं किया कुफार मक्का से, कभी तनाजुर इख्तियार नहीं की, लेकिन ये अल्लाह के रसूल के पास आए अलैहिस्सलाम। ये ताज्जुब की बात है। अगर इस वाक़े को हम मक्की दौर में, और बिलखसूस डॉक्टर अकरम ज़िया हाफिज़हुल्लाह जो अभी ख़तर में रहते हैं, इराक़ी आलिम हैं, इनके कहने के मुताबिक इन्होंने इसको शेबे बी तारीख़ के हवादिस में जिक्र किया इस वाक़े को। एक हैरान कन बात है। और लाजमी तौर पर इस पर अगर तहद्दुद की बात करें, इब्न हजर ने कहा कि अगर तहद्दुद नहीं मानेंगे फिर तारुज लाजिम आएगा, आप तदबीक नहीं दे पाएंगे, ऐसे कहा इब्न हजर ने रहमतुल्लाह फतहुल बारी में। बहरहाल ये बातें दौरे हिसार से मुतालिक हैं, 3 साल दौरे हिसार से मुतालिक। ये वाक़िया ख़त्म हुआ कैसे? इस सिलसिले में मोहम्मद इब्न मूसा इब्न उकबा, मूसा इब्न उकबा रहमतुल्लाह ने एक उनवान के तहत इसको आपने लिखा है। ये ख़त्म हुआ ऐसे कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर ये वही नाजिल हुई। मोहम्मद इब्न साद रहमतुल्लाह तबक़ातुल कुबरा में लिखते हैं कि वो जो सहीफ़ा था ना, वो सहीफ़ा कहाँ लटकाया गया था? क्या काबतुल्लाह में लटकाया गया था? कहा कि वो एक कौल है कि काबतुल्लाह में लटकाया गया था। एक और कौल उन्होंने ये जिक्र किया है बग़ैर सनद की, बिदूनी सनद, बग़ैर सनद की ये जिक्र किया है कि एक खातून थी उम्मुल जुलास, उम्मुल जुलास बिन्त मुखर्रिबा, ये अबू जहल की सगी खाला थी, उसके घर में यह सहीफ़ा रखा हुआ था। बहरहाल अल्लाह के रसूल पर यह वही नाजिल हुई कि वो जो सहीफ़ा है, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अल अरादा दीमक दीमक भेजी है, उन्होंने इसे चाट कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया है, सिर्फ एक कलीमा की बिस्मिकल्लाहुम्मा, सिर्फ वो कलीमा बाकी था और मुकम्मल ख़त्म हो चुका है। अल्लाह के रसूल जाकर के अबू तालिब से ऐसे कहा कि देखो ऐसा ऐसा मामला है। अबू तालिब एक जमात लेकर के हरम में दाखिल हुए तो कुफार के चेहरे पर एक तरह की बशाशत थी, वो समझ रहे थे कि देखो भूख और प्यास ने सताई है इनको और आज आए हमें मोहम्मद को सौंपने के लिए। अबू तालिब ने कहा कि मैं इसलिए आया हूँ कि वो जो सहीफ़ा हैं वो तकरीबन सब ख़त्म हो चुका है, उसमें कुछ लिखा हुआ ही नहीं है अभी सिवाय बिस्मिकल्लाहुम्मा के, और ये बात मुझे मोहम्मद ने कहा अलैहिस्सलाम, और वो कभी झूठ नहीं बोल सकते, आप जाकर के देख लो। इन्होंने कहा कि ऐसा हो ही नहीं सकता, जाके देखो तो सही। जाके देखे तो बिल्कुल वैसे ही था। इन लोगों ने कहा कि नहीं, ये तो शहर है, ये तो जादू ही, हम कहते थे ना कि जादूगरी है, देखो जादू ही है सब। बहरहाल ये एक तरह से नहीं बातें आम होने लगी लोगों में। फिर उसके बाद हुआ ऐसी कि मक्के में एक साहिब थे
अम्र उनका नाम था, अम्र इब्न हाशिम इब्न हारिस, अम्र इब्न हाशिम इब्न हारिस, ये मक्का के सरकर्दा लोगों में से थे, नुमाया लोगों में से थे और बहुत ही खिदमत थी इनकी इस बाब में। अम्र इब्न हारिस दादा हारिस हैं, अम्र इब्न हाशिम इब्न हारिस, इन्होंने जाकर के अबुल बुख्तरी जिनका भी मैंने नाम लिया था उनसे कहा कि देखो ये हमारे ख़ानदान के लोग हैं, हमारा खून है, हमारे साथ पले बड़े हैं, खाने पीने की चीज़ें उन्हें पहुंचाई नहीं जाती हैं, बच्चों के रोने की रातों में आवाज़ आती है, कलेजा मुँह को आ जाता है, कब तक ये मामला रहेगा, क्या इंसानियत नहीं है हमारे अंदर, वो हमदर्द दिल नहीं है हमारे अंदर। अबुल बुख्तरी ने कहा कि यही सोच में तो मैं भी हूँ। ये दोनों आपस में मिले, ये अबुल बुख्तरी वही हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा उहद के मौके पर बदर के मौके पर जिनको अल्लाह के रसूल ने छोड़ दिया था, उन्होंने देखा कि अबुल बुख्तरी कहाँ हैं, अब वो मारे गए थे उससे पहले ही, अगर वो जिंदा होते तो छोड़ दिया जाता उनको अबुल बुख्तरी को। और ये दोनों मिलकर के मुतैम इब्न अदी के पास गए जिन्होंने अल्लाह के रसूल को ताइफ से वापसी में भी पनाह दी थी, और अल्लाह के रसूल ने कहा था कि मुतैम इब्न अदी अगर जिंदा होते तो जो है इनके इनके इनकी सिफारिश पर मैं सबको छोड़ देता। मैं मुतैम इब्न अदी बदर से पहले ही वो जो है मतलब वो तकरीबन 90 साल के 99 साल की उम्र में जो है वो उनका इंतकाल हो गया था, 99 साल की उम्र में बदर से पहले ही। तो मुतैम इब्न अदी के पास गए और जाकर के सारी बातें उनके सामने रखी। मुतैम इब्न अदी ने कहा कि देखो हमें ठान लेना चाहिए कि हमें इस जुल्म को ख़त्म करना चाहिए। एक चौथे फर्द के पास गए जमआ, जमआ इब्न अस्वद, वो भी इनके साथ शरीक हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा के ख़ानदान की ही इनके साथ इनको साथ लिया। एक और फ़र्द थे ज़ुहैर इब्न उमैया इब्न मुग़ीरा, इनकी जो वालिदा थी आतिका, आतिका जो अल्लाह के रसूल की फूफी थी, आतिका अब्दुल मुत्तलिब की बेटी। तो आप तो इन सब के पास जाने के बाद ये सब लोग मिले। और अम्र इब्न हारिस की मैं बात करूँ आपको, मूसा इब्न अकबर रहमतुल्लाह कहते हैं कि बनु हाशिम और बनु अल मुत्तलिब के ख़ानदान के लोग और कुछ ऐसे लोग जो कुरैश के तो नहीं थे लेकिन कद वलदत हुम निसाउ कुरैश, निसाउ बनी हाशिम, बनु हाशिम की औरतों ने उन्हें जना था लेकिन थे नहीं वो बनु हाशिम के, उनमें से अम्र इब्न हिशाम इब्न हारिस भी। अम्र इब्न हिशाम इब्न हारिस का जो मैंने नाम लिया है, इनकी जो दादी हैं वो पहले हाशिम इब्न अब्द मुनाफ की ज़ौजियत में थी, उसके बाद जब हाशिम का इंतकाल हुआ तो फिर वो हारिस की ज़ौजियत में आई। बात हाजी हुई आपको, इस एतबार से ये इनके ये सारे लोग गए और जाकर के इन्होंने एक तरह से एहतजाजी रैली निकाली हम कह सकते हैं जुल्म के ख़िलाफ़, इस मुकादरे के ख़िलाफ़, तब जाकर के धीरे धीरे ये चीज़ ख़त्म हुई। उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम आपके सहाबा दीगर कुफार सब बाहर आए। मूसा इब्न अकबर रहमतुल्लाह कहती हैं उस वक्त अल्लाह के रसूल की उम्र जब आप वापस निकल करके आए 10-10 नबूवत को तो 49 साल आपकी उम्र थी, 40 पर 9 साल अल्लाह के रसूल की उम्र थी उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 40 पर 9 साल आपकी उम्र थी। और जब वापस निकल करके आए तो तकरीबन 6 माह के बाद अबू तालिब की वफ़ात हुई। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने किताब मनाक़िब अनसार में जो बाब कायम किया है, बाबुन तकासुमु अल मुशरिकीन अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके फौरन बाद इमाम बुखारी ने बाब कायम किया बाब क़िस्सति अबी तालिब, और उसमें अबू तालिब की वफ़ात का किस्सा भी जिक्र किया है। तो अबू तालिब का इंतकाल उसके बाद हुआ है, यानी उसके वहाँ से खुरूज के बाद, वहाँ से निकलने के बाद 6 माह के बाद, और फिर उसके तकरीबन उनकी वफ़ात के तकरीबन 3 दिन के बाद उम्मुल मोमिनीन खदीजा का इंतकाल हुआ रज़ी अल्लाह अन्हा, अल्लाह के रसूल शरीक थे, बराह रास्त कब्र में उतरे थे, उनकी अहकाम जनाजे के अहकाम मसाइल तो उस वक्त नाजिल नहीं हुए थे, बताए नहीं गए थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस तरह से आपको रहनुमाई की गई, आपने अल्लाह की तरफ से आपने उनकी तदफीन की, ये सारे वाक़यात इनसे मुतालिक हैं। और इस वाक़े को असल के एतबार से सही रिवायत की रोशनी में भी इससे अगर हम फ़वाइद मुस्तखरज करेंगे, वाक़ियातन ईमान को ताज़ा कर देने वाली बातें हैं। मैंने असल के एतबार से इन फ़वाइद को अपने मौजू से ख़ारिज रखा है ताकि मैं एक असल बात आपको बता सकूं कि 3 साल दौरे हिसार अल्लाह ताला की हिकमत देखी,
वकुल्लन नक़ुसु अलैक, नहीं नहीं जो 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 इसकी आयत करीमा ना सूरह निसा के आखिर में क़ससनाहुम अलैका मिन क़ब्ल व रुसुलन लम नक़ुसुहुम अलैक, कि हमने कुछ अम्बिया के आपको किस्से सुनाए कुछ नहीं सुनाए। अल्लाह की हिकमत है, तीन साल दौर हिसार की कुछ कुछ बातें बराए नाम कुछ बातें हमी हम तक पहुंचती हैं और उन्हीं में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारे नताइज हमारे लिए रखे हैं। ये किस कदर जामियत है अंदाज़ा लगाइए, इसमें क्या हिकमत है ये अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।